أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پڑھو بیٹا سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر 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 سبحان اللہ الحمد للہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بیٹا دعا کروں گا اللہ سے بہت خاص آپ لوگوں سب آمین بولنا ہے انشاءاللہ ہاں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات میرے پروردگار ہمارے لیے رحمتیں برکتیں کیجیے گا میری آل اولادوں کے لیے اور جو ایمان لائے ان کے لیے ان کے آل اولادوں کے لیے پروردگار غلب اسلام کر دے میرے پروردگار یہیں سے آپ نے بارش کا معجزہ بھی دیا ہے یہیں سے پروردگار آپ نے دعوت الملل عرض کو نکالا ہے اور یہیں سے میرے پروردگار یہی حدیث شریف میں آیا ہے کہ آیت الٰہی مسجد جو میں رکھا ہوں مطلب اس کے پیچھے سے جو ہے نا پانی کا کینال آئے گا تو پہاڑ کے پیچھے سے پانی کا کینال آ رہا ہے بیٹے کینال آپ لوگوں دیکھیں نا اس کا بھی ذکر بہار الانوار حدیث میں ہے بیٹے ہاں اوکے اوکے بیٹے بہار الانوار حدیث میں اس کا بھی ذکر ہے ٹھیک ہے کہ وہ پیچھے سے جو کینال آ رہا نا اس کا بھی ذکر ہے پانی کا ٹھیک ہے لوگوں کو علم نہیں ہے ٹھیک ہے بیٹے وہ خوابوں کی تعبیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں پر پوری ہوئی الحمدللہ رب العالمین اے میرے پروردگار آپ کا لاکھ لاکھ احسان ہے پروردگار میری دعائیں قبول فرمائیے اللہ وہ چیزیں جو اچھی اچھی چیزیں جو میں مانگنے سے بھول گیا مجھے علم نہیں وہ بھی عطا کیجیے اللہ اور اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی پروردگار یا محافظ یا ہمارے اللہ میرے پروردگار میرے پروردگار جب میں یہاں پر آیا پرسوں رات کو تو آپ نے میرے اللہ بارش کا معجوزہ دیا احسان کیا جب میں دعا کیا تو آپ نے پروردگار اسی وقت جو لائٹ چلی گئی تھی اور دعا کمپلیٹ کر کے آمین بولتے آپ نے لائٹ کھول دی اللہ تعالیٰ اشاروں میں اشارے کرتا ہے اپنے بندے کو بیٹا کسی یاد آ رہی یہی بھونگی رہے بیٹا یہ آیت الٰہی مسجد سے بیٹا اللہ پہ یقین ہے کوئی بھی بھڑکائے تو بھڑکیں گے بیٹے ایمان والے اس وقت میں آپ لوگ ہی رہ گئے ٹھیک ہے میرے بچے میں عظیم ہاں عالمین انکل دوسرے عظیم انکل ہاں بیٹے اور ماتھے اس انکل بھی ٹھیک ہے ان کے لیے بھی صحت کے لیے دعا کرو بیٹے آمین بولو بیٹے ہاں اللہ تعالیٰ اور دوسرے لوگوں کو بھی ہدایت کرو بولو بیٹے بیٹے آپ لوگ ہم اور کا معجزہ کون کون دیکھے پورے دیکھے بولو اللہ ہوا کرو بولو بیٹے میں بولا میں گواہی دو اللہ میں کہ عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام تو کیسا بولا بیٹا مور تکبیر الہی کیسا بولا بیٹے پیاؤں بولا یا میں ہوں میں یہاں ہوں بولا میں آؤں بولا بیٹے بولو آپ لوگ دیکھے ہوئے ہیں نا اللہ حدیث میں آتا ہے کہ جبرائیل علیہ السلام مور بن کے گواہی دیے بول کے کون بن کے
तो बेटे क्या बेटे आप देखे बेटे आप लोगों का गवाही देना हक की हमेशा ठीक है इंशाल्लाह बोलो बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल उंगली उठाओ उठाओ ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल बोलो बेटे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह बोलो बेटे हमेशा इस्लाम पे पाबंद रहना मैं दुआएं करते रहता हूँ हर नमाज में अल्लाह से हर जगह से जहीं भी कहीं भी हो ये मस्जिद को बेटे बुरे लोग ढाएंगे बोल के लिखा हुआ है तो वो जो हुआ था ना वाकया वो सीन है बेटे वो सीन होना था उसके अंदर मेरे को गुस्सा जब्त करना जिल्लत बर्दाश्त करना है फिर उसके बाद दूसरे भी जगह जिल्लत होना शैतान तोड़े बेटे शैतान अल्लाह ताला उनको कभी जन्नत में एंट्री नहीं रखेंगे अगर वो लोग तौबा नहीं करे तो इंशाल्लाह क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वो भी तौबा कर लें ठीक है नहीं तो मैं उसी वक्त पुलिस को बुला के पूर्व हैंडल कराना बेटे थोड़ा पुलिस आने में देर होगी पूर्व को पकड़ के लेके ना बेटे उस वक्त कौन जीते उस दिन कैसा बेटे इतना मैं अकेला रह के भी पूरे पुलिस को बुला के हवाले कराना लोगों को और कोई नहीं होते कहते तो कोई दोस्त नहीं है बेटे जो दोस्त हमारे दुश्मन के जो दोस्त है वो भी दुश्मन है बेटे हमारा दोस्त कौन है कौन है बेटे कौन है बोलो अलै सल्ला बेकाफेहिन अब्दहू क्या अल्लाह ताला अपने बंदे के लिए काफी नहीं अल्लाह काफी है बोलो बेटे सारे जहाँ वाले दुश्मन क्यों हैं मेरे से मज़हब की वजह से मैं बोल रहा हूँ मसीह मेहदी में आ गया मसीह दज्जाल है बोल के क्या बेटे बाबा जी उन लोग का ईमान सच्चा है उन लोग का ईमान सच्चा है तो एक पूरे काम आपने जिंदगी खोल के आपके एक कर सकते हैं बेटे वक्त नहीं दे रहे माँ लोग आप मेरी प्यारी बेटी नूर इलाही कितनी अच्छी बात बोली आप क्या बोलते बोलो बेटे उसने इलाही आप बोलो मेरी जान बेटे नहीं तहकीक करे सगे भाया ने दे रहे ना बेटे तहकीक एक तो जो है ना लानत लेके पागल हो गया दूसरा जो बेखूब बना हुआ है हाँ अखल है बेटे सब है मगर दुनिया के काम में लगे हुए हैं उनको ईमान नहीं है ना बेटे है आप समझ रहे हैं क्योंकि आपको ईमान है ना बेटे हाँ हाँ तो उन्होंने बोले थे आगे भी एक रसूल आएंगे बोले हाँ नबी बोले तो जो आगे होने वाले बताते सब हाँ और रसूल अल्लाह की तरफ से भेजे गए थे ना हाँ बेटा नबी और रसूल खत्म होते भी दुनिया की रहती थी नहीं रहती ना तो इसीलिए मैं बोला मैं आगे बोल के बोला तो लोग यकीन नहीं कर रहे ना बेटे जहालत कर रहे ना तो मैं पूरे वेबसाइट पे मेरे सबूत डाला ना बेटे मेरी वेबसाइट को भी हैक करें ध्यान करो बेटा इधर हाँ बेटे देखो मस्जिद दज्जाल के सबूत दिया ना बेटे मैं दिया नहीं दिया आप देखे तकबीर इलाहे चैलेंज कराना पूरे आलिमों को मुफ्तियों को मर कोई आ रहा आगे क्यों नहीं आ रहा मालूम मेरे को अहमियत नहीं दे रहे हौला समझ रहे पागल समझ रहे मेरे को बाबा जी एक बात बोलो बोलो बेटे इतने झूठे खा के भी वो करके भी कई को करते थे अपने दीनदार दुनिया लुटा देके वो करके कई को करते थे वही बोलो ना बेटा ये तो अल्लाह के वास्ते करना पड़ता ना क्योंकि ईमान से नहीं हट सकते ना बेटे अपन दुनिया को अकल नहीं है बाबा सर जी हाँ बेटे मैं देखो अगर पागल क्या रहता बेटे सबूत दे देता जैसा कि कोई शख्स बोला मैं मसीहा मेहदी हूँ लेकिन सबूत नहीं दे रहा और अल्लाह उसके हक में गवाही नहीं दे रहा तो झूठा हो सकता जैसे मसीह दज्जाल मिर्ज़ा गुलाम अहमद क़ादियानी उसके खलीफा मसीह दज्जाल फिरौन की ऐसी रियासत है ना है नहीं है तो वो झूठे मसीह को पूरे लोग फॉलो कर रहे हैं कहीं को उसका पैसा बहुत आ गया चंदे जमा करके मेरे नाम से पूरी दुनिया में ना ईमानदारी के कपड़े पहन के बेमानी की दुकान लगा लिया मतलब बेमानी का माल लूट के ईमानदारी की दुकान लगाया हाँ मेरी प्यारी बेटी जज़ाकअल्लाह तो बेटे छप्पल छोड़न ची ठीक बैठो बैठे वहाँ बैठ जाओ वहाँ बैठ जाओ अच्छा तकबीर इलाही आप बोलो क्या बोलना चाह रहे हैं हाँ हुस्ने इलाही बोलो बेटे मैं सबूत दिया मसीह दज्जाल के कुरान से हदीस से दिया बाइबल से दिया तो देख के मानना ना बेटे हाँ देख के मानना ए आवाज़ आने करना उसे इधर आओ सीढ़ी कौन मार रहा ए
इधर देखो जमा ले रही कैसा करे अभी तुम वहाँ बैठ जाओ जाके ए बैठ वहाँ पे देखो मेरे बच्चों क्या आप लोग चाहते मेरे साथ तबलीग करना है या नहीं ठीक है दुनिया वाले कुछ भी बोले तो उनसे डरेंगे या अल्लाह से डरेंगे सामने मत आओ बेटे मैं कैमरे पे हूँ चलो बैठो वहाँ पे बैठ जाओ बेटे बैठ जाओ मेरे बच्चे बैठ जाओ बेटे वो मेंग नहीं उसके रहते बेटे बकरियों के रहते बैठ जाओ बेटे मैं जो काम कर रहा हूँ किस वास्ते कर रहा हूँ लोग हैं दोजख में नहीं जाना बचाने के लिए हाँ तो मैं करना नहीं करना बेटे करना आप बोलो तकबीर इलाही अगर मैं नहीं करा तो दुनिया में दोजख में चले जाएंगे कितना दुख होता बाबा जी आपको मैं कितना दुखी हूँ बेटा आप लोग देख रहे ना क्या मैं शराब पीता हूँ बेटे मैं गालियाँ देता हूँ मैं कोई गंदे काम करता हूँ मैं नमाज पढ़ता हूँ नहीं पढ़ता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह बोल बेटा आए बारिश के छींटे लगे आपको अल्लाह ताला भी खुश है बेटे और देखो इसी वक्त आके बैठे मेरे को भी 3 छींटे पड़े अब तक गिरा। 4 पड़ गए अल्लाह मेरा गफूर रहीम ये छोटे छोटे उम्मत मादूदा है परवरदिगार हमारे लिए रहमत बरकत कीजिए मेरे अल्लाह मैं रोऊंगा क्यों से रोता हूँ किस लिए बेटे मैं दुखी होकर रोता हूँ नूह अलैहि सलाम कैसा रोते थे कि दुनिया को मैं खुश देखना चाहता हूँ सब लोग ईमान ला लिए बोले कि अल्लाह के वादे थे मसीह दज्जाल के बारे में पूरे हो गए दावतुल अर्ज़ के बारे में पूरे हो गए मसीह मेहदी के पूरे हो गए कि खुश होकर पूरे एक हो जाते ना बेटे पूरे बदकारियाँ छोड़ देते वो लोग नहीं कर रहे ना बेटे अगर बाबा ये करते तो जितने लोगों के जूते की बाबा जी अगर बाबा ये नहीं पैसे कमाने के लिए दोजख में गए तो अब आप और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना रोते होंगे बेटे रोते ना आज भी रो रहा ना बेटा मैं क्यों नहीं रोऊंगा देखो हमारा क्या है दुनिया में हम लोग मेहमान हैं जी बेटे जरूर जितना उनके लिए अच्छा कर रहे जितना उनके लिए उनको समझा रहे उनको कर रहे आप क्या बोलते जी क्या कर रहे हैं बेटे बेटे मैं कभी भी बोला ये नहीं ये मस्जिद को काबा बोला बेटे मैं कभी वो लोग आके गिरा दिए बेटा मस्जिद गिराया नहीं गिराया झूठा इल्जाम लगा के लगा बहुत बड़ा लगा क्यों काबा होती है आप ये बोले जी काबा तो सऊदी में है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब की ताबी मतलब वो काबा में रसूल आएंगे बोल के बोले उनका घर गिरा देंगे हाँ यानी उसका ख्वाब की ताबी दूसरी हुई यहाँ निकला हिंदुस्तान में ये लोग जहालत कर रहे ना बेटे मेरे बच्चों चलो पूरे अल्लाह को सिज़ा करो मेरे प्यारे बेटे हो छोटे छोटे पूरे सिज़ा करो बेटे सिज़ा करो बेटे अल्लाह को पूरे सिज़ा करो मेरे बच्चों उधर करो उधर जमा ले रही उधर खिबला चप्पल हटाओ बाहर फेंको चप्पल दोनों चलो करो बेटे उधर है जमा ले लही उधर ऐसा इधर बैठ के इधर करो हाँ करो वहाँ बैठो वहाँ बैठो सीधा करो क्या करो काटियाँ चुभ रहे मेरे बच्चों को करो करो सीधा इधर इधर पढ़ इधर करो इधर मुँह करके हाँ उधर इधर ऐसा ऐसा पलटो करो चलो अब सीधा करो फिर एक बार करो पूरे एए, जमा ली मजाक नहीं इधर करो काटे करो चलो अरे अब सब निमरुल्ला बब्बर करो बेटा सुजो करो मेरा प्यारा बेटा चलो वैसे अल्लाह तो हर जगह है बेटे और ये लोगों को अभी नमाज फर्ज नहीं है छोटे बच्चे ऐसी हरकत करते हैं साथ से जाओ पीछे बढ़ जाओ बेटे जाओ जाओ मगर ईमान वाले है ये बेटे मोरा के गवाही दिया सो देखे ना कौन कौन देखे बोलो हाँ आप अच्छा ये बोलो बेटे अल्लाह हमारे से राजी है नहीं है हाँ बेटे आप क्या बोलते हो बोलो हाँ उसने लाही क्या बोल रहे हैं बेटे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोले आखिरी मसीह आएंगे सुनो मसीह आएंगे मसीह दज्जाल को ख़त्म करेंगे
सलीब को तोड़ेंगे बोले ना, पूरे निशान पूरे हो गए। ये लोग देख के सबूत दिया, हमें नेट पे वेबसाइट पे डाला। बेटे कुछ भी हो सकता, 2018 है जी। हाँ फिर ताकि सब लोग अल्लाह ताला की इबादत करना, ठीक है मेरे छोटे छोटे बच्चे। अभी लोगों को इल्म नहीं पूरी तरीके से, लेकिन अपनी तरफ से बोलते हैं, सच्चाई की गवाही देते हैं। मासूम बच्चे है मेरे बच्चों, मैं बिना सबूत बात करा बेटे कभी? वर्ल्ड में कोई आलिमा मुफ्तिया बड़े से बड़ा काबिल भी रहा तो बेटे, मेरे सामने आने के बाद उसको मेरे से सीखने का है। क्या करना है मेरे से? ठीक है, हालांकि मेरे को अरबी नहीं आती, लेकिन वो मैं मसीहा हूँ जिसके बारे में लोग पढ़ते थे। बाबा बोले थे ना। क्या बेटे? सर पे मट्ठी लगी मेरे बच्चे की। हटो हटो मेरे बच्चे, मेरी जान दुबला हो गया। इधर देखो बेटा, बोलो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर, बोलो इंशाल्लाह अल्लाह करीम। बोल बेटे, मैं बोलता हूँ गवाही, बोलो अब ये सच है बोल के बोलना, अगर सच समझते तो। हाँ, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलो मैं जो बोल रहा हूँ, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी उसके खलीफा मसीह दज्जाल है या नहीं है? है। बोलो बेटे है। इधर देख के बोलो असदुल्ला है, निमरुल अब्बर बोलो, बोलो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी उसके खलीफा मसीह दज्जाल है जो बनी इसराइल यानी अहमदी लोगों को ग़ुलाम बनाए हुए अपना जमाल लाही खेलना नहीं तो ठहरो। ठीक है, और दाबतुल मिलाल अर्ध जो निकले जिब्राइल अलैहि सलाम मोर बन के गवाही दिए नहीं दिए? दिए। क्या बेटे? वहाँ पर दिए। ठीक है, रिकॉर्डिंग भी हो गई, सब देखे आप लोग। ठीक है, अच्छा अब 2018 चल रहा, कुछ भी हो सकता, अल्लाह की पनाह में मेरी दुआएं में मैं जो करता हूँ उस पर आमीन बोलो। आमीन बोलो। आमीन। आप लोगों के वालदा अब नहीं